दोस्तों, आज मैं आपको पुल बताऊंगी। यहाँ से लोग किधर जा सकते हैं, बिस्तर पा सकते हैं ना। और इस पुल का नाम है लाया अयूब रेलवे पुल। तो चलिए हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ से लोग किस तरफ जाते हैं। आप देख सकते हैं वहाँ से ट्रेन का इंजन आ रहे हैं। और आज का मौसम भी बड़ा अच्छा है। देखिए हम सामने रोड आएगा। देखिए हम सिर्फ आ गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी हरियाली है। इस हरियाली की वजह से ही तो यहाँ पर इतना अच्छा मौसम है। और जितना हो सके आप तो पेड़ पौधे लगें और ज़्यादा हरियाली बनाएं। अब हम चल जाते हैं, इंशाल्लाह हम अगली वीडियो के साथ आएंगे और वो बहुत अच्छी वीडियो होगी। चलें, अल्लाह हाफिज़।